वेलकम टू इंडिया। इस देश में एवरीथिंग एंड एनीथिंग इज पॉसिबल। वर्ल्ड कप जीतने से लेकर एक छोटी सी बात को बिना कहे कह देना, वो भी एक खांसी से। ये देखिए, आंटी जी को मना करने वाली खांसी। हाय, लव एट फर्स्ट साइट। ये लो मैडम जी की शर्माने वाली खांसी। ओ तेरी, बॉयफ्रेंड को गर्लफ्रेंड की गाली से बचाने के लिए खांसी। फाइनली सिग्नल देने के लिए तक एक खांसी। दोस्तों, इन सब खांसियों के लिए कोई दवा नहीं है, लेकिन अगर आपको सही में खांसी हो, फॉर ड्राई कफ रिलीफ एंड कंजेशन रिलीफ, बेनाड्रिल कफ सिरप। क्योंकि अगर खांसी हो अलग तो उपाय भी।